अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब। ये है USB-C 18 वाट पावर अडाप्टर फॉर आपके एप्पल डिवाइस के लिए, और इसकी USB-C लाइटिंग केबल है 1 मीटर वाली, और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। सो स्टे ट्यून्ड। अच्छा, अब जो बहुत सारे लोग हैं जो आपके एप्पल का ये बड़ा है कि उसने मोनोपोली बना के रखी होती है। तो आपने जो बहुत सारे लोग जिनके पास iPhone 10, 10R या iPhone 11 या 10 से ऊपर हैं डिवाइसेस आपके पास, तो उनमें जो हैं वो डिवाइसेस हैं जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती हैं, मगर जो चार्जर वो साथ देते हैं वो नॉर्मल चार्जर होता है जो सपोर्टिंग को फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता। फिर ये होता है कि वो चार्जर अक्सर आपके हमारे पाकिस्तान की बिजली फ्लक्चुएट करती है तो आपके वो ख़राब हो जाते हैं। सेम थिंग हैपन विद मी कि मेरे भाई का जो फ़ोन था उसमें भी ये प्रॉब्लम हुई, तो हमने बजाय इसके कि जो सिंपल नॉर्मल चार्जर मंगवाए ओरिजिनल, क्योंकि एक तो एप्पल की ये होती है कि वो जो कुछ एसेसरीज होती है ना उसका तंग भी करता रहता है। अगर वो असली नहीं है तो कभी कोई महज आ जाता है, कभी स्लो चार्जिंग करता है, कभी कुछ करता है। तो वही हमने कहा जब हमने लेना ही है तो फिर हम अच्छी चीज़ लेते हैं जो क्या नाम होता है, ओरिजिनल चार्जर क्या कहते हैं, फास्ट चार्जर और केबल लेता है। और फास्ट चार्जर लेंगे तो वो USB-C होता है, तो वो केबल भी चेंज करनी पड़ेगी, अगर USB-A वाली केबल उसमें नहीं लगेगी। तो ये पूरा सेट था, ये दोनों मिला के तकरीबन आए थे 4,000 रुपये के दोनों ये सेट में। यानी ये था तकरीबन 2,000 समथिंग का और ये था 1,500 समथिंग का, तो मिला के दोनों की कीमत 4,000 के करीब थी दोनों की, अगर ओरिजिनल हैं तो हम इन दोनों की अनबॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाया। तो पहले हम इसका USB-C का पावर अडाप्टर देख लेते हैं। जो इसका ये पावर अडाप्टर है 18 वाट का है। इसमें आप नीचे देख लें तो उन्होंने इसका एप्पल के बारे में लिखा हुआ है, उसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है A1720 है, सीरियल नंबर लिखा हुआ है, जनवरी की मैन्युफैक्चर है वो है। बीच में साइड पे डब्बे पे उन्होंने कंपेटेबल विद एप्पल वॉच, आईफोन, आईपैड, आई वॉच, सारे वो जो नए जनरेशन iPhone 10 के साथ जो कुछ रिलीज़ हुआ था, आईपैड, सबको फास्ट चार्जिंग के लिए काम करता है। पीछे उन्होंने बैठा लिखा USB-C पावर अडाप्टर, मुख्तलिफ लैंग्वेज में लिखा हुआ USB-C है। ये थोड़ी फ़ोटो बनाई हुई है, साइड पे इज़ नथिंग, अबव एक सील लगी हुई है बीच में जो हम उसे खोल लेते हैं ऐसे ही, एंड ये इसको बेसिक कर लेते हैं। मेरे डॉक्टर को ही देख लें। बाहर निकालेंगे, अंदर बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है, ये बॉक्स साइड पे कर लेते हैं। ये इसका वो अडाप्टर है, इसके ऊपर एक स्टिकर सा लगा हुआ है, ये वाला जो हम इसको स्लाइड करके बाहर भी डाल लेते हैं। ये अडाप्टर ये आप देख सकते हैं कि USB-C है, यानी यहाँ पे जो आउटपुट भी है तो USB-C होगी। बाकी 2 प्रोंग वाला है। और इसमें अगर हम देख लेंगे एफ जस्ट फोकस ओवर है, क्या लिखा है उन्होंने, जूम इन कर लेते हैं। बाकी उन्होंने वही एप्पल का लिखा है, डिज़ाइन बाई एप्पल एंड कैलिफोर्निया, एंड उसके मॉडल नंबर लिखा हुआ है, और 100 and 240 वोल्ट पावर का है, 50-60 हर्ट्ज़ वाला है, 0.5 एम्पियर USB प्रो है, 5 वोल्ट आउटपुट है, 3 एम्पियर एंड 9 वोल्ट तक एम्पियर है। उसका मतलब ये फास्ट चार्जिंग करता है, मेड इन चाइना, हर चीज़ चाइना की बनी हुई होती है इनकी। तो ये इसका वो था अडाप्टर जो फास्ट चार्ज करता है, और ये तकरीबन जो है ना ये आपका ऑलमोस्ट हाफ टाइम में उसको फ़ोन को चार्ज करता है एज़ कम्पेयर टू द ओरिजिनल चार्जर। ये हम साइड पे कर लेते हैं। अब सेकंड थिंग सी वो इसकी USB-C केबल है जो उसके साथ है, कि ज़ाहिर सी बात है जब आपने ये लेंगे तो उसके अंदर आपको USB-C टू लाइटिंग केबल आपको चार्ज चाहिए होगी, यहाँ पर USB लगना होता है। तो ये इसका USB-C केबल है। ये इसका भी बॉक्स मैं आपको दिखाया था, साइड पर उन्होंने ये लिखा हुआ है कि कंपेटेबल विद ओवर मॉडल ऑफ लाइटिंग कनेक्टर्स। बाकी मुख्तलिफ लैंग्वेज में ये लिखा है। पीछे उन्होंने USB-C लाइटिंग केबल 1 मीटर की लेंथ है, तकरीबन 3 फुट होती है। ये इसकी पिक्चर बनाई हुई है, अगर आप टीवी के साथ भी कनेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं इसको, या अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है, मैकबुक के साथ। नीचे इन्होंने इसका मॉडल नंबर वगैरह दिया हुआ है, USB-C लाइटिंग केबल मेड इन चाइना, मॉडल नंबर A1656, डिज़ाइन कैलिफोर्निया। साइड पे वही बातें लिखी हुई कि हज़ार कंपेटेबल है। तो हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है, मगर ये था कि इसकी बाकी मैं अपडेट, यहाँ पे भी इसकी सील लगी हुई है, सील है। और अच्छा, इसके अंदर जो है ना अजीब सी बात है कि हाँ ठीक है, नहीं मैं पिछले वाले को दिखा दूँ पहले भी, ये नहीं, इसमें जो है ना एक बुक भी आती है। पिछले वाले को मैं दिखा दूँ पहले आपको,
USB-C पावर अडेप्टर के साथ बुक भी है, इसके साथ ही पिछले वाले के बता रहा हूँ, क्योंकि इसकी बुक जो है वो ऐसी ओपन ही है, ये अंदर केबल ऐसी डाली हुई है और ये इसके साथ उसकी बुक दी हुई है जो जिसमें एप्पल 1 ईयर लिमिटेड वारंटी वगैरह का जो होता है सारा मामला है, उसकी भी 1 साल की वारंटी है। तो ये इसकी USB-C केबल है, USB-C टू लाइटनिंग केबल है, आप देख सकते हैं USB-C है ये वाला पोर्ट और ये केबल इस तरह ही चार्ज इस तरह ही पैक्ड आएगी। अगर खुली होगी इस तरह के फैंसी से मंगले नहीं तो उसका मतलब नकली है। तो ये अनबॉक्सिंग थी इसके USB-C टू लाइटनिंग पोर्ट केबल की और साथ के एप्पल के ओरिजिनल 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर की। अपना बहुत ध्यान रखिएगा, शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।